कोलोबॉप्सिस एक्सप्लोडेंस एंड्स नाम कभी सुना है कि वो चींटियां है जो अपनी कॉलोनी को बचाने के लिए खुद को ही एक्सप्लोड कर देती है। जब कोई एनिमी इनके ऊपर अटैक करता है तो सोल्जर एंड अपने बॉडी के अंदर से एक जहरीले चिपचिपे लिक्विड को निकालती है और लिटरली फट जाती है। ये लिक्विड इतना ज़्यादा पावरफुल होता है कि एनिमीज को कुछ सेकंड के अंदर ही पैरालाइज कर देता है और छोटे इंसेक्ट्स के लिए तो ये जानलेवा साबित होता है। सोचो, छोटी सी एक चींटी अपनी जान देकर पूरी कॉलोनी को बचाती है। नेचर का ये डिफेंस सिस्टम बहुत ही ज़्यादा क्रेजी लगता है ना। अब सोचो, अगर ये ह्यूमंस के पास होता कुछ ऐसा डिफेंस सिस्टम तो कैसा होता। अपना ओपिनियन कमेंट में बताओ और ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब कर लो।